ये लड़की इस लड़के से टकराती है और अपने साथ आने को बोलती है, तो ये लड़का उसके पीछे चला जाता है और ये इसे सुनसान जगह पर ले आती है। और तभी एक लड़का और एक लड़की आते हैं और इसे पकड़ लेते हैं और इसका सारा सामान चोरी कर लेते हैं और इसे यहाँ से भगा देते हैं और इस लड़की को फिर से काम पर लगा देते हैं। तो ये लड़की फिर से जाती है और इस आदमी को टच करने लग जाती है और साथ आने को बोलती है, तो ये इसके साथ चला जाता है। और जब ये लड़का इसे पकड़ के पैसे चोरी करने लगता है तो ये इसे थप्पड़ मारता है और बोलता है कि मैं पुलिस में हूँ, मेरे पास कंप्लेन आई थी। और तभी ये इससे माफी मांगने लग जाते हैं, पर ये कुछ नहीं सुनता और इन्हें अपने साथ चौकी ले जाता है। तो इनके साथ सही हुआ तो कमेंट में यस जरूर लिख देना।